सामने देख सकते हो हमारे पास है कैंडल, मेरे पास है डायना स्टॉर्म राइडर। नाउ वॉच। वाव, लुक एट दिस। और आई होप आपको ये मजा आया होगा। जस्ट इन केस आपको ये राइफल बाय करना है, हमारे वेबसाइट एयरसॉफ्ट गन इंडिया पे जाकर कैसे खरीद सकते हैं। इसके लिए आईडी प्रूफ कंपलसरी है, हमारे पास क्रेडिट कार्ड पे ईएमआई भी है। ऑल्दो ये बहुत एक्सपेंसिव नहीं है, ये CO2 एयरगन से सस्ती ही है। और यस, तो अगर आपको इसे परचेज करना है हमारे वेबसाइट पे जाकर के इसे ऑर्डर कर सकते हैं। हमारे वेबसाइट पे क्रेडिट कार्ड पे ईएमआई के भी ऑप्शंस हैं। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मैं आपसे मिलता हूँ अगले वीडियो में। टिल देन गाइस, हैव फन।